दोस्तों, मैं हूं अविनाश कुमार पांडे और आप देख रहे हैं एनिमल लवर यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं पशुओं के पेट संबंधी बीमारी के बारे में जानकारी। बहुत सारे पशु जो होते हैं उनको कभी कभी पेट में बहुत सारे प्रॉब्लम होने लगते हैं, जैसे कि गोबर नहीं होना, पेट में गैस बनना, पेट दर्द करना, पशुओं को अच्छे से जुगाली न करना, चारा दाना न खाना, पेट में जो लीवर होते हैं पशुओं का, जो पेट का प्रणाली होता है वो पूरी तरह से ध्वस्त हो जाता है। बहुत सारे चीजों को खाते खाते क्या होता है कि उनके पेट में जो डाइजेशन सिस्टम है वो बिल्कुल पूरी तरह से बिगड़ जाता है, जिसके लिए हमारे पशुओं का तबीयत खराब हो जाता है। और एलोपैथिक में हम इलाज कराते हैं, लेकिन वो उतना कारगर नहीं साबित होता है जितना कि हमारे आयुर्वेद में। दोस्तों, आयुर्वेद एक ऐसा चीज है जिसे अगर हम इस्तेमाल करें सही तरीके से तो फिर इसमें जो है कि लागत खर्च बिल्कुल नहीं आता और हमारे पशुओं के शरीर पर कोई इसका साइड इफेक्ट भी नहीं होता और हमारी पशु बिल्कुल स्वस्थ हो जाती है। जो मैं आपको फार्मूला लेकर आया हूं, जो आपको फार्मूला मैं बताने वाला हूं, ये इतना कारगर है कि इससे अगर आप अपने पशुओं को प्रतिदिन देते हैं 50 ग्राम शाम के समय में, तो इससे क्या होता है कि आपकी पशुओं को खुलकर जो है कि भूख लगता है। उनके पेट में कोई ऐसे जो प्रॉब्लम है, कीड़े हो पड़ गए हैं पेट में, अथवा उनके जो है कि कृमि के चलते उनको भूख नहीं लग रहा है, उनका गोबर नहीं हो रहा है, अफरा का समस्या हो गया, तो ये सारे चीजों को बिल्कुल ठीक कर देता है। और गोबर भी अच्छा करती है आपकी पशु, और भूख भी लगता है, दूध भी देती है और समय पर हीट में भी आती है। उसके लिए हमें क्या देना होगा अपने पशुओं को, तो चलिए चलते हैं और इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं बता देता हूं दोस्तों, आपको क्या करना है कि 200 ग्राम का ये चूर्ण बनाना है। आपको किसी भी आयुर्वेदिक जड़ी बूटी के दुकान पे ये चीज मिल जाएगी। इसमें आपको मैं बता दूं कि काला नमक 200 ग्राम लेने होंगे, जीरा 200 ग्राम लेने होंगे, फिर उसके बाद आजवाइन 200 ग्राम लेने होंगे, काली मिर्च आपको 200 ग्राम लेने होंगे, सौंठ 200 ग्राम लेने होंगे, और दोस्तों हींग आपको 100 ग्राम लेने होंगे। इन सारे चीजों को आपको आपस में मिला देना है, कूट लेना है, इसको अच्छे से चूर्ण बना लेना है। चूर्ण बनाने के बाद दोस्तों करना क्या है कि जब भी आपकी पशुओं को लगता है कि ये समस्या उत्पन्न हो रहा है, तो शाम के समय में जब आपकी पशु चारा दाना खा रही है, तो चारा दाना खाने के बाद आधा घंटा के बाद गुनगुना पानी करके, यानी कि आप उंगली डालने पर जो पानी सहन कर जाए, हल्का गर्म गुनगुना होना चाहिए, उसमें इस चूर्ण को मिला देना है। इस जो है कि चूर्ण को मिलाने के बाद अपने पशुओं को इसको पिला देना है। इसके पिलाने के बाद आप 2 दिन 3 दिन लगातार पिला देने के बाद क्या होगा कि आपके पशुओं का जो समस्या है, पेट की किसी भी तरह की समस्या है, वो बिल्कुल जो है कि खत्म हो जाएगी। आपके पशुओं को भूख जो है खुल कर आएगा, आपकी पशु खाएगी तो अच्छा दूध भी देगी, और आपके पशुओं को हमेशा जो है कि आपको लगेगा कि आपकी पशु स्वस्थ होने लगी है। उनके पेट की जो प्रॉब्लम होती है बहुत ही जो है कि कठिनाई दायक होती है, और पेट की जब प्रॉब्लम होने लगती है तो पशुओं का हालत खराब हो जाता है, जिसके चलते हमारे पशुपालक ध्यान नहीं देते हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारे पशुओं को पेट संबंधी कोई समस्या न हो, और इसको अगर आप खिलाइएगा तो आपके पशुओं का पेट की संबंधी समस्या बिल्कुल नहीं होगी। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और हमारे चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने